ग्लू एक बड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है वुड वर्किंग का, और मैं थोड़ी सी ख़रीद कर लाया हूँ। क्योंकि बजट बड़ा लो है तो मैंने कुछ फ्री की लकड़ियाँ इकट्ठी की हैं। ये कुछ पुरानी लकड़ियाँ मुझे मिली हैं और इसको मैं ये प्रोजेक्ट में यूज़ करूँगा, और बाकी अगर कोई चीज़ ज़रूरत हुई तो वो मुझे फिर ख़रीदनी पड़ेगी, फिर वो ख़रीद लेंगे बाद में। फाइनली लकड़ी कुछ ख़रीद ली है और नेक्स्ट वीडियो में टेबल सॉ बनेगा। जल्द मुलाकात होगी।